Assalamualaikum. Good morning, my dear students. We all. I hope you are fine at your homes. Yes, my dear students, I'm here with your English lecture and my lecture for the class 2. Class 2 class. It's my lecture for you people. My subject is English. I'm gonna discuss your number 10. It's very interesting, one very interesting topic and lecture. I hope आप बहुत ज़्यादा enjoy करेंगे इस lecture को. So the topic is the cooking competition. Cooking competition. Yes students. Before going to start my topic, I like to encourage you people. आपको भी इस तरह के competition में participate करना चाहिए. And you have to prepare your food by yourself. आपकी भी कुछ ऐसे आप डिशेस को प्रिपेयर किया करें जो आपकी स्पेशलिटी होनी चाहिए. ठीक है, आप भी ऐसे कर सकते हो. आप भी अच्छी अच्छी डिशेस बनाया करें, मामा की हेल्प किया करें. बट अभी आप स्टोव का यूज नहीं किया करें. ठीक है, विदाउट यूजिंग एनी स्टोव आपको अपने लिए सैंडविचेस बनाने हैं, क्लब सैंडविचेस बना लें या अपनी स्वीट डिश कोई भी बना लें जिसमें आप स्टोव को यूज ना कर सकें. ओके, तो इट इज वेरी गुड थिंग फॉर यू पीपल कि आपको इस तरह के कॉम्पिटिशन में पार्टिसिपेट करना चाहिए. तो ये कॉम्पिटिशन है, कुकिंग कॉम्पिटिशन, जिसे कि आपको नेम से रिलेट कर रहा है. कुकिंग कॉम्पिटिशन, इट्स अ कॉम्पिटिशन अमंग द स्टूडेंट्स अबाउट देयर कुकिंग, अबाउट देयर फेवरेट डिश. सो डू यू लाइक टू कुक? क्या आपको कुकिंग करनी पसंद है? आपको अच्छा लगता है कुकिंग करना? What dishes can you make on your own? आप कौन सी ऐसी dishes हैं जो आपको बहुत अच्छी लगती हैं, जो आप अच्छी बनाते हैं? So आपकी भी cooking में कोई ना कोई specialty होनी चाहिए, आपका भी interest होना चाहिए cooking करने में. ठीक है, तो here's a story of a girl. She wanted to participate in the cooking competition. तो वो cooking competition में participate करना चाह रही है. And she made his own sweet dish without using stove. तो उन्होंने उसने अपनी एक sweet dish बनाई, उसमें कुछ ingredients लिए. जब भी आपको dish आप mind में सोचते हैं कि मुझे ये बनाना है, ठीक है? Suppose आपको कोई आपको sandwich बनाना है, तो first of all आपके mind में उसके ingredients आएंगे कि मुझे ये ingredients चाहिए. You go to market and purchase the ingredient of that dish, और then आप उसको prepare करेंगे, बनाना start करेंगे. तो Leslie was very excited. There was going to be a cooking competition for the class. So class में cooking competition होने जा रहा था. The girl was very very excited about the competition and she wanted to make her favorite sweet dish of chocolate, raisin and nuts. Chocolates जो हम chocolates खाते हैं, ठीक है? Raisins वो fruit होते हैं. It's a type of dry fruit. ये dry fruit होते हैं. जो ग्रेप्स होते हैं उनको ड्राई किया जाता है तो इट बिकम रेजिन, जिसे हम किशमिश भी बोलते हैं. ठीक है, एंड देन नट्स. और नट्स जो हमारे होते हैं ड्राई फ्रूट्स में, नट्स होते हैं जैसे आलमंड, हमारा बादाम या कोई भी ऐसा आप यूज करते हो, पीनट्स, इस तरह के नट्स भी वो अपने स्वीट डिश में यूज करना चाह रही थी. ठीक है, बट शी वुड हैव टू आस्क हर पेरेंट्स टू हेल्प हर एंड शी वॉज नॉट अलाउड टू यूज द स्टोव ऑन हर होम ऑन. तो उसको अलाउ ही नहीं था कि वो स्टोव भी यूज कर सके. सो ऑन हर वे होम फ्रॉम स्कूल Leslie stopped at shop and she paid for the ingredient herself and she rushed home to make her sweet but her parents were not home. तो she wanted to take the help of her parents but they were not at home. First she has to go to a market for purchasing the ingredient of the sweet dish and then when she come back to this home but their parents were absent, they were not at home. So what happened? I will try to make the dish myself, she thought, but I am not allowed to use the stove. To kya hota hai, she was not worried. Wo bahut zyada pareshan nahi hoti ki acha parents nahi hai, and she was not totally depending on the parents, pe parents pe depending kar rahi thi. To wo kya karti hai, then she decided that she have to make her dish by herself. वो खुद ही अपनी डिश बनाएगी, बट उसके माइंड में ये चीज भी थी, आई एम नॉट अलाउड टू यूज द स्टोव. मुझे मैं अलाउ भी नहीं है स्टोव को यूज करना. देन Leslie वॉज वेरी अपसेट. शी थॉट शी वुड नॉट बी एबल टू एंटर द कॉम्पिटिशन.
आप वो परेशान हुई कि अगर मैं नहीं इस तरह करूंगी तो आई एम नॉट एबल टू एंटर इन माई कॉम्पिटिशन एंड आई विल नॉट एबल टू पार्टिसिपेट इन द कॉम्पिटिशन. वट हैपन नेक्स्ट, देन शी हैड एन आइडिया. शी वेंट टू द गार्डन एंड पिक टू कैरेट्स. ठीक है, शी वेंट टू द गार्डन एंड पिक टू कैरेट्स. ठीक है, शी वॉश्ड एंड ग्रेटेड द कैरेट्स एंड चॉप्ड नट्स. देन शी मिक्स देम इन द प्रिटी बाउल एंड स्प्रिंकल द रीजन्स ऑन द रीजन्स ऑन द टॉप. वो क्या करती हैं, शी गो टू द गार्डन और वहां से लेती हैं अपना कैरेट्स लेती हैं, टू कैरेट्स उनको वॉश करती हैं. ठीक है, देन उन्हें कट करके वॉश करके कट करती हैं और चॉप नट्स को उसके ऊपर चॉप करती हैं और स्प्रिंकल करती हैं उसके ऊपर अपनी किशमिश को, रीजन्स को उसके ऊपर स्प्रिंकल कर देती हैं. ठीक है, देन शी मिक्स देम, वो उसमें मिक्स करके एक प्रिटी बाउल में मिक्स करती हैं और उसके टॉप पे टॉपिंग करती हैं किस चीज से, किशमिश से. ठीक है, रेजिन से. एट स्कूल द नेक्स्ट मॉर्निंग लेस्ली फेल्ट सैड एज हर टीचर वेंट राउंड द लुकिंग क्लास और एट ऑल द डिशेस एंड ऑल हर क्लासमेट्स हैड मेड स्वीट्स. शी न्यू शी डिड नॉट स्टैंड अ चांस. तो क्या होता है, जब वो स्कूल जाती है नेक्स्ट मॉर्निंग अपनी डिश लेके जाती है एंड व्हेन शी एंटर द क्लास एंड वो देखती है कि टीचर जो है वो एक राउंड ले रही है, शी इज टेकिंग राउंड और वो ऑब्जर्व कर रही है. किस चीज को ऑब्जर्व कर रही है, वो बाकी बच्चों की डिशेस को उनकी जो है वो ऑब्जर्व कर रही है. बट क्या होता है, लेस्ली बहुत अपसेट होती है कि लगता है कि मेरी डिश अच्छी नहीं है और मुझे चांस नहीं मिलेगा स्टैंड होने का. देन एट लास्ट द टीचर वेंट इन द फ्रंट ऑफ क्लास एंड अनाउंसमेंट द विनर, अनाउंस द विनर. ठीक है, तो क्या होता है, टीचर क्लास में जाती है, जब टीचर क्लास के टॉप पे जाके एक विनर के नेम अनाउंस करती है. आफ्टर द चेकिंग देयर डिशेस, सबके डिशेस को चेक करने के बाद टीचर वॉन्ट टू अनाउंस द नेम ऑफ विनर एंड शी गो इन द फ्रंट ऑफ द क्लास एंड आई हैव चूजन अ डिश. टीचर स्टैंड हो जाती है, शी वॉज स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ द स्टूडेंट्स एंड सेड आई हैव चूजन अ डिश विच इज कलरफुल, विच इज कलरफुल डिलीशियस एंड मोस्ट इम्पोर्टेंट हेल्थ. तो टीचर बताने जा रही है, शी गोना अनाउंस द नेम ऑफ विनर एंड वो उस डिश की स्पेशलिटी भी बता रही है जिस डिश को उन्होंने नॉमिनेट किया और जिस डिश को वो एज अ विनर जो है डिसाइड करने जा रही है. तो फर्स्ट शी डिस्कस द एडजेक्टिव, एडजेक्टिव या क्वालिटीज ऑफ दैट डिश दैट मोस्ट कलरफुल डिलीशियस एंड इम्पोर्टेंट थिंग इज दैट कि दिस इज वेरी हेल्दी, हेल्दी डिश एंड द विनर इज लेस्ली, लेस्ली इज द विनर. अब जो बच्ची बहुत ज्यादा डर रही थी, अपसेट भी थी कि शी इज नॉट अलाउड टू यूज द स्टोव बाय हरसेल्फ, तो क्या होता है उसका एक न्यू आइडिया होता है. जो कैरेट्स लेती है, कैरेट इज ऑल्सो हेल्दी, चॉकलेट इज हेल्दी एंड चॉकलेट भी हेल्दी है. बट एक्सेस ऑफ एवरीथिंग इज वेरी बैड. जब आप ज्यादा चॉकलेट लेती हैं, जब इंटेक ज्यादा करते हैं, ज्यादा चॉकलेट खाते हैं, तो क्या होता है आपका तो डिगे होता है. ओके, तो इस तरह किसी भी चीज को बहुत ज्यादा भी यूज नहीं करना चाहिए. ओके, तो जो उसकी डिश थी वो हेल्दी भी थी. हेल्दी फूड लें, यू हैव टू टेक हेल्दी फूड. जंक फूड नहीं लेने, फास्ट फूड को आप अपनी लाइफ से बिल्कुल एलिमिनेट कर दें. फास्ट फूड नहीं खाएं, जिंगर शर्मा इस तरह की चीजें जो है, दीज आर कॉल्ड जंक फूड, आपके लिए बिल्कुल भी हेल्दी नहीं है. दीज ऑल द थिंग्स आर अनहेल्दी फॉर यू पीपल एंड सो यू हैव टू टेक हेल्दी थिंग्स. हेल्दी थिंग्स आप लेंगे तो हेल्दी रहेंगे. ठीक है, अगर आप हेल्दी रहेंगे तो ही आप अच्छे तरीके से परफॉर्म कर पाएंगे, आप लर्न कर सकेंगे. सो यू ऑल हैव टू टेक हेल्दी थिंग्स. हेल्दी थिंग्स लेनी चाहिए आपको ताकि आप बहुत अच्छे से ग्रो करें, लर्न करें और अच्छे से स्टूडेंट्स बन जाएं. ठीक है, अदरवाइज क्या होगा, अगर आप जंक फूड लेंगे तो आपको आपको फीवर भी रहेगा, बैड थ्रॉट और बहुत सी ऐसे डिजीजेस होंगी जिससे आप डिस्टर्ब होंगे और अपनी स्टडी पे फोकस नहीं कर पाएंगे. ठीक है, और जब आप बीमार होते हैं और बिकॉज ऑफ इलनेस आप अच्छा फील नहीं करते हो और आप बहुत ज्यादा बोर हो जाते हैं, बहुत फेडअप भी हो जाते हैं क्योंकि आप बीमार होते हैं ना इसीलिए. सो अगर आप अपनी लाइफ को एंजॉय करना चाह रहे हैं तो यू हैव टू टेक हेल्दी फूड एट अ प्रॉपर टाइम. ठीक है, सो माय डियर स्टूडेंट्स, आपको भी एक एक ऐसी डिश अपने घर में प्रिपेयर करनी है. ठीक है, ऐसी डिश को आप प्रिपेयर करें.
ताकि आप भी फर्दर कोई भी ऐसी कुकिंग कंपटीशन का पार्टिसिपेट आप उसमें कर सके, उनका पार्ट बन सके आप। ठीक है, इस तरह क्या होगा कि अगर आपकी मम्मा घर पे नहीं भी है तो आप अपने लिए ब्रंच भी खुद बना सकते हैं, लंच भी कर सकते हैं, आप इस तरह की इंग्रेडिएंट्स घर में जो होती है उनको यूज करते हुए। ठीक है, ओके स्टूडेंट्स, नाउ वी विल मूव फॉरवर्ड टू द रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। वी हैव रीड द लेसन, हमने लेसन पढ़ चुके हैं, नाउ वी विल सॉल्व द कॉम्प्रिहेंशन। What did Leslie want to make for the cooking competition? Leslie क्या बनाना चाह रही थी cooking competition के लिए? Leslie wanted to make her favorite salad. क्या वो salad बनाना चाह रही थी? No. Leslie wanted to make her favorite sweets. वो अपनी favorite sweet बनाना चाह रही थी, ठीक है? So, encircle the portion of part B. B is the answer. B is the correct answer. So, the next statement is, why was Leslie upset? तो Leslie upset क्यों थी? She did not have enough money to pay for the ingredient. क्या उनके पास money नहीं थी कि अपने ingredient, जो भी dish के ingredients हैं, उनको वो खरीद सके, purchase कर सके? और her parents were not at home to help her and she thought she could not enter the competition. जी, part B, her parents were not at home. तो उसके पेरेंट्स घर पे नहीं थे, देन टू हेल्प हर एंड शी थॉट शी कुड नॉट बी एंटर इन द कंपटीशन। तो वो अपसेट क्यों थी? क्योंकि उनके पेरेंट्स घर पे नहीं थे। ठीक है, पार्ट बी। सो द नेक्स्ट स्टेटमेंट इज, व्हाट क्लेवर आइडिया डिड लेस्ली हैव? लेस्ली की माइंड में कौन सा इतना अच्छा एक आइडिया आया, क्लेवर आइडिया, जो बहुत अच्छा आइडिया था जिससे वो अपने कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकती थी। ठीक है, शी यूज इंग्रेडिएंट दैट डिड नॉट नीड कुकिंग और शी मेड अ डिश हरसेल्फ। शी मेड द डिश हरसेल्फ और शी यूज इंग्रेडिएंट दैट डिड नॉट नीड कुकिंग। ओके, सो व्हाट डज द स्टोरी टेल अस अबाउट लेस्ली? शी इज क्लेवर एंड क्रिएटिव और शी इज हेल्दी एंड ओबीडियंट। शी इज क्लेवर एंड क्रिएटिव, वो क्रिएटिव भी थी, उसने अपनी डिश बनाई। ठीक है, और क्या किया शी, और इतने क्लेवरली उन्होंने क्रिएटिविटी शो की अपनी। उन्होंने अपने गार्डन से कैरेट्स लेके उसको किस तरीके से उन्होंने इसे चॉप किया और किस तरह से उन्होंने स्वीट डिश बनाई, टॉपिंग कैसे की। तो शी वॉज क्लेवर एंड क्रिएटिव। सो नाउ वी डू द वोकैबुलरी। वोकैबुलरी में स्टूडेंट्स, हम हर लेसन में वोकैबुलरी में कुछ ना कुछ न्यू वर्ड्स हैं जिनको हम देखते हैं, जिनको हम सीखते हैं। सो टुडे वी विल लर्न अबाउट द किचन ऑब्जेक्ट्स। सो दिस लेसन रिवॉल्व अराउंड द डिशेस, कुकिंग एंड किचन एज वेल। तो किचन में कौन कौन से ऑब्जेक्ट्स होते हैं, हम उनको डिस्कस करेंगे आज। फर्स्ट यू कैन सी द मैनी एक्सेसरीज ऑफ किचन, फोर्क, नाइफ, स्पून, बाउल, टोस्टर, स्टोव, फ्रिज एंड ओवन। ठीक है, आपके किचन में आपको ये सारी चीजें नजर आएंगी, बल्कि इससे भी ज्यादा बहुत सी चीजें होती हैं जो आपके किचन में यूज होती हैं। दीज आर कॉल्ड किचन मटेरियल। सो ऑब्जेक्ट्स फॉर द किचन, वी विल डिस्कस द ऑब्जेक्ट फॉर द किचन, पेज 100। यू कैन सी ऑन द टॉप ऑफ द पेज द वोकैबुलरी, दीज आर द किचन ऑब्जेक्ट्स। Yes, print it on your book. So, my dear students, and with the image of any object, you can see the name over here. Okay, first one is fridge. Fridge. देखिए, फ्रिज हम सबके पास होते हैं। फ्रिज जो है हमारी फूड को बहुत ज्यादा जो है प्रिजर्व करता है। ठीक है, नेक्स्ट इज स्टोव। स्टोव इज यूज फॉर कुकिंग एनीथिंग, किसी भी चीज को पकाने के लिए हमें किस चीज की जरूरत होती है, वी यूज स्टोव। नेक्स्ट इज अवन। अवन इज वेरी नेसेसरी फॉर अस। अवन हम यूज करते हैं किसी भी अपने मील को जो है वो हॉट करने के लिए, गर्म करने के लिए, किसी भी जो चीज हमारी ठंडी हो जाए, कोई भी कुछ भी जो डिश हो या हमने राइस बनाए हो तो आफ्टर सम टाइम वो ठंडे हो जाते हैं। तो हमें जितनी क्वांटिटी में हमें लेना है उतना ही हम उसे उसमें हॉट कर सकते हैं, गर्म कर सकते हैं। देन इट्स अ टोस्टर, used to make toast, okay? Saucepan, saucepan में क्या हम different things बनाते हैं? Saucepan में mostly हम क्या करते हैं? Saucepan में हम tea बनाते हैं, ठीक है? Next is bowl. Bowl is used for many things, for many
purposes. बाउल को हम बहुत से purposes के लिए यूज भी करते हैं. ओके, वॉक, स्पून, फॉर्क, नाइफ एंड प्लेट. सो ये चीजें सर्विंग के लिए भी होती हैं, ठीक है. और ये हमारी बहुत सी कुकिंग के लिए बहुत सी मदद करते हैं, और ईटिंग के लिए भी. जब हम इसको अपने खाने को सर्व करते हैं तो हमें प्लेट, फोर्क, नाइफ इन चीजों की जरूरत होती है, ठीक है. स्पून, फोर्क एंड फोर्क, नाइफ एंड प्लेट, इन इनके बगैर तो हम नहीं ना खाना खा सकते हैं, ठीक है. हम प्रॉपरली अपनी डिश को सर्व भी इन्हीं में ही करते हैं, ठीक है. सर्व करते हैं तो किसी पर्सन को सर्व करने के लिए हम सिंगल पर्सन को सर्व करने के लिए हम प्लेट्स यूज करते हैं, ठीक है. स्टूडेंट्स, जब भी आपके घर में कोई गेस्ट आए और मदर घर पे ना हो आपकी मामा, तो यू हैव टू गो टू किचन. आपको किचन में जाना है और वहां से आपको राइट क्रॉकरी जो होनी चाहिए, जो चीज आप सर्व कर रहे हो उसके अकॉर्डिंग आपको क्रॉकरी भी यूज करनी है, ठीक है. सो फिल इन द ब्लैंक्स विद द नेम ऑफ किचन आइटम्स एंड लुक एट द पिक्चर्स ऑफ क्लूज. फॉर द क्लूज, अब आपकी बुक पे पिक्चर्स भी है. आप पिक्चर्स को देखते हुए उन क्लूज को यूज करते हुए इन ब्लैंक्स को फिल कर सकते हैं. फर्स्ट, आई ओपन द डैश, आई ओपन द, ही इज ओपनिंग द फ्रिज ना, सो शी ओपन द फ्रिज. आई ओपन द फ्रिज टू लुक फॉर द फूड. तो हम फ्रिज क्यों खोलते हैं? फॉर लुकिंग द फूड. हम खाने को देखने के लिए ना, मतलब आपको कुछ चाहिए होता है या तो आप क्या चीज ओपन करते हो? फ्रिज, ठीक है. द नेक्स्ट इज नंबर टू, व्हाट आर यू फ्राइंग ऑन द डैश. व्हाट आर यू फ्राइंग ऑन द, फ्राइंग किस चीज पे फ्राई करें? ऑन द स्टोव, ठीक है. व्हाट आर यू फ्राइंग ऑन द स्टोव? ये फ्राई करेंगे. मम्मा इज फ्राइंग एंड द कैट इज आस्किंग फॉर मदर, फ्रॉम मदर, दैट व्हाट आर यू फ्राइंग ऑन द डैश ऑन द स्टोव. आप क्या चीज स्टोव पे फ्राई कर रहे हो, ठीक है. द डैश इज शार्प, सो क्या चीज है ये? दिस इज नाइफ, इट्स अ शार्प ऑब्जेक्ट. और इसके लिए मामा भी आपको बहुत ज्यादा रोकती हैं कि डोंट यूज दिस शार्प ऑब्जेक्ट. आपको नाइफ को यूज नहीं करना चाहिए, ठीक है. इट विल डैमेज यू. और आपको जो है ये बहुत ज्यादा शार्प ऑब्जेक्ट होती है, इसको बहुत केयरफुली यूज करना होता है, ठीक है. इट इज यूज्ड फॉर द कटिंग वेजिटेबल्स, ओके. इसको वेजिटेबल्स को, फ्रूट्स को कट करने के लिए हम क्या यूज करते हैं? नाइफ यूज करते हैं, ओके. फॉर कटिंग एनीथिंग वी यूज नाइफ. नेक्स्ट इज, शी गेव मी नूडल्स इन अ डैश. तो नूडल्स किस चीज में दिए उन्होंने? इन अ बाउल, बाउल में दिए नूडल्स, ठीक है. कभी नूडल्स आप बाउल में ही ऐड कर उसको रख, उसमें बाउल में ही आप सर्व करते हो किसी को भी. प्लेट में हम नूडल्स नहीं सर्व करते, ठीक है. तो नूडल्स के लिए हम कौन सा किचन आइटम यूज कर रहे हैं? कौन से क्रॉकरी का आइटम यूज कर रहे हैं? बाउल, ठीक है. सूप के लिए भी हम बाउल यूज करते हैं, ठीक है. इस तरह की बहुत सी चीजें होती है जिसके लिए हम बाउल यूज करते हैं, ओके. सो माय डियर स्टूडेंट्स, वी हैव डन विद द किचन आइटम्स. हमने किचन आइटम्स के बारे में डिस्कस भी किया. इन वोकैबुलरी यू हैव टू लर्न द ऑब्जेक्ट्स नेम, किचन ऑब्जेक्ट्स नेम, ठीक है. फोर्क, नाइफ, स्पून, ठीक है, स्टोव, सॉस पैन, टोस्टर, फ्रिज, अवन एंड वॉक. दैट वन इज वॉक. सो स्टूडेंट्स, नेम आपकी बुक में भी मेंशन है. आपने वोकैबुलरी लर्न करनी है, किचन वोकैबुलरी लर्न करें, ठीक है. नेक्स्ट is our grammar portion. In the grammar, we will discuss about the past continuous tense and the pronouns. ठीक है, जो pronouns हम use करते हैं उनके बारे में discuss करेंगे and the past continuous tense के बारे में आपको बताएंगे कि we have three tenses, present, past and our future. ठीक है, ये three tenses होते हैं. Present के बारे में आप discuss कर चुके हैं. Now past वो जो हम past is the time जो गुजर चुका है, ठीक है, that we have spent. हम जो चीज गुजार चुके हैं, जो time गुजार चुके हैं, that is our past. One hour, 5 minutes before is our past. One hour जो गुजर चुका है, that is our past. ठीक है, वो हमारा past है. But जो past में काम हो रहा हो, जो past में continue था काम, उसको हम past continue कहते हैं, ठीक है. Past continuous verb in the past continuous tell us about the things were happening for some time in the past. ठीक है, things were happening for some time in the past. जो past में कुछ चीजें कुछ time के लिए हो रही थी,
वो बताते हैं हमें, उसको हम कहते हैं पास्ट कंटिन्यूस. टू फॉर्म द पास्ट कंटिन्यूस टेंस वी यूज वॉज वर टू अ वर्ब दैट एंडिंग्स इन आईएनजी. आईएनजी हम यूज करते हैं कंटिन्यूस के लिए, और इसमें हम क्या यूज करेंगे, हम वॉज और वर यूज करेंगे हेल्पिंग वर्ब. ठीक है, यस माय डियर स्टूडेंट्स. सो यू कैन सी अ गर्ल ऑन अ बाइसिकल. व्हाट शी इज डूइंग, she was riding a bicycle last evening की बात कर रहे हैं कि ये last evening कर रही थी riding. ठीक है, okay, तो last evening के बारे में बात कर रही थी. it's the past and past continuous कि sometime कुछ time के डिटेल बताया हमें last evening में. what she was doing, she was riding a bicycle. ठीक है, वर्ड क्या है हमारे पास, राइड, बट इसे कंटिन्यूस में जब हम यूज करेंगे तो हम यूज करेंगे इसके साथ आईएनजी. ठीक है, फर्स्ट फॉर्म विद आईएनजी. फर्स्ट वी विल यूज फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब इन पास्ट कंटिन्यूस एंड वी विल यूज आईएनजी विद द वर्ब. एंड वर्ब टेल अस अबाउट द थिंग्स दैट वर हैपनिंग फॉर सम टाइम इन द पास्ट. ठीक है, आई वॉज वॉचिंग टेलीविजन लास्ट नाइट. वर्ब इज वॉच. I was watching television last night. Last night के बारे में आप बता रहे हैं कि I was watching television. मैं television देख रहा था. And the boys were playing cricket yesterday. Verb is play. Play is a verb. The boys were playing cricket yesterday. तो ये boys के बारे में बता रहे हैं कि yesterday कल क्या वो कर रहे थे boys? Boys were playing cricket. Boys were playing cricket yesterday. Okay? The horses were galloping in the field this morning. Verb is gallop and the continuous verb is galloping. ठीक है, the horse were galloping in the fields this morning. Morning जो गुजर चुकी है, ठीक है, उसके बारे में बात हो रही है. ठीक है, past में जो काम हो रहा था, ठीक है, in the morning. Morning में क्या हो रहा था, the horse were galloping in the field. अब देखिए, हम शी के लिए हम यूज करते हैं वॉज, ही शी के लिए वॉज यूज करेंगे. आई डू दे यू के साथ हम क्या यूज करेंगे, वर्ब. ठीक है, वर्ब. फिल इन द ब्लैंक्स विद द वर्ब इन पास्ट कंटिन्यूस टेंस. रिमेंबर टू राइट वॉज और वर एंड एडिंग आई एन जी टू वर्ब. ठीक है, वॉज और वर्ब को आपने यूज करना है. ठीक है, और हेल्पिंग वर्ब्स चेंज होंगे जैसे ही आपके हेल्पिंग वर्ब्स कैसे चेंज करेंगे आप, जैसे ही हेल्पिंग वर्ब्स के साथ साथ जैसे आप ही शी इट के साथ आप वर्ब्स लगाएंगे, आई वी दे यू के साथ आप वर्ब का यूज करेंगे. ठीक है, ओके स्टूडेंट्स. आई डैश टू द रेडियो लास्ट नाइट. आई डैश ब्रैकेट में क्या है आपके पास, इट्स अ वर्ब, लिसन. तो ये पास्ट के बारे में बता रहे हैं. ठीक है, आई वॉज लिसनिंग आएगा. ठीक है, I was listening to the radio last night. My mother Tash cooked last evening. Cook is the word. अब हम इसको कैसे past continuous में change करेंगे? Because it was about the last evening. Past के बारे में बता रहे हैं. तो my mother was cooking last evening. The children ज्यादा है ना, तो इसलिए हम उनके लिए वर्ब यूज करेंगे. चिल्ड्रन वर्ब. ब्रैकेट में क्या है, ईट इज अ वर्ब और वी विल यूज आईएनजी विद द ईट. द चिल्ड्रन वर ईटिंग ईटिंग इन द किचन यस्टरडे. चिल्ड्रन वर ईटिंग इन द किचन यस्टरडे. रे वॉज पैकिंग हिज स्कूल बैग दिस आफ्टरनून. रे वॉज पैकिंग हिज स्कूल बैग दिस आफ्टरनून. तो रे अपने स्कूल बैग पैक कर रहे थे इन आफ्टरनून. ठीक है, द वर्ड्स माई सेल्फ, योर सेल्फ, हिम सेल्फ, हर सेल्फ, इट सेल्फ, अवर सेल्फ, देम सेल्फ, दे ऑल आर प्रोनाउन. ठीक है, ये वर्ड्स जो होते हैं ये सारे प्रोनाउन होते हैं. प्रोनाउन अब पास्ट कंटिन्यूस के बारे में हमने डिस्कस किया. पास्ट कंटिन्यूस में हम वाज और वर का यूज करते हैं. वी यूज वाज और वर इन पास्ट कंटिन्यूस टेंस एंड देन we use was, were in past continuous and verb
वर्ब के साथ हम क्या लगाएंगे? आईएनजी. फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब आईएनजी, ठीक है, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस के साथ वॉज वर्ब. और क्या करेंगे? वर्ब के साथ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब एंड आईएनजी. वर्ब के साथ हम क्या लगाएंगे? आईएनजी, फर्स्ट फॉर्म एंड आईएनजी. प्रोनाउंस कौन से हैं? इटसेल्फ, हरसेल्फ, देमसेल्फ, हिमसेल्फ. ये सारे क्या है? ये दीज ऑल आर कॉल्ड प्रोनाउंस. माई सेल्फ, योर सेल्फ, सो माई सेल्फ, योर सेल्फ, हिम सेल्फ, हर सेल्फ, इट सेल्फ, देम सेल्फ, आवर सेल्फ, दिस ऑल आर कॉल्ड प्रोनाउंस. इन्हें हम प्रोनाउन कहते हैं, ठीक है. यू कैन सी द वर्ड्स इन ब्लू आर सब्जेक्ट फॉर द सेंटेंसेस. सो आई सेट द टेबल बाय माई सेल्फ. प्रोनाउंस डिस्क्राइब द सब्जेक्ट्स, ठीक है. प्रोनाउन जो है वो नाउन को डिस्क्राइब करते हैं. ओके, आई सेट द टेबल बाय माई सेल्फ, कि वो कह रहे हैं कि मैंने टेबल खुद ही सेट किया, ठीक है. आई माई सेल्फ डिस्क्राइब द आई, ठीक है. आई सेट द टेबल बाय माई सेल्फ, ठीक है. माई यू शुड क्लीन अप आफ्टर योर सेल्फ, यू योर सेल्फ. विल यू यूज योर सेल्फ फॉर द यू. प्रोनाउन ऑफ यू इज योर सेल्फ, ठीक है, योर सेल्फ. माई ब्रदर हेल्प हिम सेल्फ टू द कुकीज. माई ब्रदर हेल्प हिम सेल्फ टू द कुकीज, ठीक है. विकी हर्ट हर सेल्फ वाइल कटिंग द फ्रूट्स. विकी हर्ट हर सेल्फ वाइल कटिंग द फ्रूट. तो ये इसको डिस्क्राइब कर रहे हैं, ठीक है. ये प्रोनाउन यूज होते हैं सब्जेक्ट्स के लिए. द मंकी इज स्क्रैचिंग इट सेल्फ. मंकी क्या कर रहे हैं? स्क्रैच कर रहे हैं अपने आप को, ठीक है. द मंकी इज स्क्रैचिंग इट सेल्फ. इट सेल्फ हम यूज करेंगे एनिमल के लिए. मंकी इज अ एनिमल, दैट्स व्हाई वी विल यूज इट सेल्फ फॉर द मंकी. वी कुक्ड अ मील, वी हम. तो वी के लिए हम क्या यूज करेंगे? आवर सेल्फ. क्या यूज करेंगे? और सेल्फ. वी कुक अ मील और सेल्फ, ठीक है. कैट्स लाइक टू लिक देमसेल्फ. कैट्स, नॉट अ कैट, कैट्स, ज्यादा कैट्स है, इसलिए हम क्या उनके लिए प्रोनाउन यूज करेंगे? देमसेल्फ, ठीक है. कैट्स लाइक टू लिक देमसेल्फ. होप सो यू हैव लर्न अबाउट द प्रोनाउंस एज वेल. प्रोनाउंस के बारे में भी आपने सीख लिया होगा. प्रोनाउंस डिस्क्राइब द वर्ड सब्जेक्ट द नाउन. नाउन के अब आई का प्रोनाउन क्या होगा? माई सेल्फ, यू योर सेल्फ, माई ब्रदर हिम सेल्फ, विकी हर सेल्फ, मंकी इट सेल्फ, वी और सेल्फ, कैट्स देम सेल्फ. गॉट इट? ओके, फिल द ब्लैंक्स विद द करेक्ट प्रोनाउंस. यू हैव टू फिल द ब्लैंक्स विद द बाई यूजिंग करेक्ट प्रोनाउन. सो लेट्स स्टार्ट. I made this kite by dash. I kill to myself होगा ना. I made this kite by myself. So you must do your homework by dash, by yourself. So students, you must do your homework by yourself. Okay? Robert painted the wall by himself. तो Robert ने खुद ही किया ना, पेंट किए वॉल रूम्स. सो केट एंड एशली हेल्प देमसेल्फ टू द फ्रूट्स ऑन द टेबल. ओके, माय सिस्टर बेक दिस केक बाय हरसेल्फ. सिस्टर ने केक बेक किया है ना, तो सिस्टर के लिए क्या यूज करेंगे हम? हरसेल्फ. शी इज अ गर्ल,
So that's why we will use herself. The door opened by itself. Door खुद ही open हो गया. The door opened by itself. ठीक है. We went for a hike by ourselves. ठीक है. By ourselves. We will use ourselves for we. ठीक है. We went for a hike by ourselves. So, my dear students, it was a portion of our grammar. ये हमारा एक ग्रामर का पोर्शन था जिसमें हमने डिस्कस किया द पास्ट कंटीन्यूअस टेंस. वी विल यूज वाज वर्ब फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब प्लस आईएनजी इन द पास्ट कंटीन्यूअस टेंस एंड वी डिस्कस अबाउट द प्रोनाउंस माइसेल्फ इटसेल्फ हरसेल्फ योरसेल्फ देमसेल्फ एंड ऑरसेल्फ. तो इनको यूज कैसे करना है. माइसेल्फ योरसेल्फ हिमसेल्फ हरसेल्फ इटसेल्फ ऑरसेल्फ देमसेल्फ दे ऑल आर प्रोनाउन दैट रेफर टू सब्जेक्ट. ठीक है. ऑफ द सेंटेंस दैट डिफाइन द सब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस. जो सेंटेंस के सब्जेक्ट होते हैं ये सारे प्रोनाउन उसको डिफाइन करते हैं. ठीक है. और ये प्रोनाउन जो हम यूज करते हैं ये सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही यूज करेंगे हम. ओके. सो इन द स्पेलिंग पोर्शन वी विल लर्न अबाउट द शॉर्ट यूज साउंड. शॉर्ट यूज साउंड के बारे में आज हम लर्न करने जा रहे हैं. ठीक है. रीड द वर्ड्स दे हैव द शॉर्ट यूज साउंड. कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जिनकी साउंड कौन सी है. शॉर्ट यू साउंड. शॉर्ट यू साउंड इज द साउंड ऑफ दैट वर्ड इज आई हैव बुक इन माई हैंड. बुक बुक प्रोनाउंस बुक. बुक में हम कौन सी साउंड यूज करें. शॉर्ट यू साउंड. बुक कुक फुट good hood hook look took wood wool wood you ke sound took look isme short u sound use hoti hai. so students jo short u sound mein aapko jo double o use nazar aa raha hai har ek word mein jo double o present hai you can see the word yes it's in the double o red mein mention hai. इनकी साउंड क्या होगी. यू साउंड होगी. ठीक है. शॉर्ट यू साउंड होगी. द साउंड ऑफ दीज वर्ड्स दीज ब्लेंडिंग वर्ड्स और लेटर्स आर शॉर्ट यू साउंड. ओके. बुक टुक हुक फुट वुड. फिल इन द ब्लैंक्स विद द वर्ड्स फॉर वर्ड्स लिस्ट अबव. जो वर्ड लिस्ट है उसके अकॉर्डिंग आपने ब्लैंक्स को फिल करना है. वी गेट डैश फ्रॉम शीप. We get wool, wool from sheep. We get wool. हम sheep से क्या लेते हैं. Wool लेते हैं ना. So you will write over here wool. We get wool from sheep. This table is made up of wood. Table is made up of wood. This dice is made up of wood. ये जो dice मैं use कर रही हूँ this is made up of wood. Okay. Dash at the dark clouds in the sky. Yes. Look. Look at the dark clouds in the sky. Look. Next is Maria has hurt her foot. Maria has hurt her foot. Foot. I can dash lunch by myself. I can cook lunch by myself. She is cooking the lunch now. So I can cook lunch by myself. This book is about sea animals. Yes, you can see the book. तो इसमें आपको you can look the yes yes this one. Yes, this is the book about the sea animals. So this book is about the sea animals. Okay. So students, it's a writing portion on page 106. 106 record page number 106. Write a sentence for each picture. Use words provided and verbs in past continuous tense for the each picture. Students, it is a reinforcement of past continuous tense. It is a practice of past continuous tense. जो आप पहले learn कर चुके हो. So you will do the written practice over here on page number 106. Yes. You can see the clock. It is ticking on the picture. Yes, clock is ticking. So we have to convert this in the past continuous tense.
The clock was ticking. The clock was ticking. ठीक है, द क्लॉक वॉज टिकिंग. ओके, टाइगर एंड हंट, टू वर्ड्स दे आर गिवन एयर एंड यू कैन सी द पिक्चर द टाइगर. टाइगर वॉज हंटिंग, द टाइगर वॉज हंटिंग. मैन एंड क्लीन, द मैन वॉज क्लीनिंग द विंडो. ठीक है, वट ही वॉज डूइंग, ही वॉज क्लीनिंग द विंडो. द मैन वॉज क्लीनिंग द विंडो. ठीक है, गर्ल एंड पेंट इज द वर्ड. ओके, एंड द गर्ल यू कैन सी द पिक्चर, शी इज पेंटिंग. ठीक है, द गर्ल वॉज पेंटिंग. वॉज इज द हेल्पिंग वर्ब, पेंट इज द फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब एंड वी विल यूज आईएनजी फॉर द कंटिन्यूस. ठीक है, द गर्ल वॉज पेंटिंग. ठीक है, द नेक्स्ट इज चिल्ड्रन एंड लव. Yes, the children were laughing. Children were laughing. Not a child, not a one child. It's about the children. And that's why we will use the word for the children, for many children. So the children were laughing. Okay? So my dear students, write the words that have short U sound. In the review page, you will write the words that have short U sound, like book, took, hook. जो भी आपने रीड आउट किए हैं, बुक, हुक, फुट, गुड, वूल, वुड, टुक, लुक एंड हुक. यू हैव टू राइट दीज वर्ड्स हियर. ओके, आप यहां शॉर्ट यू वर्ड्स लिखेंगे एंड लर्न भी करेंगे. सो स्टूडेंट्स, आई होप यू हैव लर्न अलॉट फ्रॉम दिस लेक्चर एंड दिस लेसन. अबाउट दिस लेसन, द मेन theme of this lesson was about the cooking competition, healthy things and unhealthy things. So students, aapko bhi apne ghar pe aisi ek dish banani hai, you have to prepare your own dish. Theek hai, with aapne help nahi leni, without the help of your parents, apne parents ki help ke bagair aapne ek achhi si apni favorite dish ko hai wo banana hai. Aur ye essential nahi hai ki aap stove use kare. Okay, and keep practicing students, vocabulary words अपने learn करें, kitchen items and grammar past continuous tense and pronouns. Keep practicing the grammar. Grammar की practice करें and spelling of short U sound. Okay? Thank you so much students. अपने homework को daily किया करें, अपने homework को according to the diary उसे learn किया करें. And students, you can take the notes from the school. Kindly come to the school and purchase your notes. Thank you so much. Allah Hafiz.